इधर जिसके नाम से रिंगटोन बनाना है उसका नाम डालिए। मैं अपना नाम डाल रहा हूँ। सर्च करिए। अब इधर आइए, योर नेम रिंगटोन पर क्लिक कीजिए। अब हिंदी रिंगटोन चाहिए तो हिंदी पर, और इधर अपना नाम सिलेक्ट कीजिए, अपना नाम जो चाहिए जिस नाम से रिंगटोन, और इधर म्यूजिक सिलेक्ट कीजिए कौन सा रिंगटोन चाहिए। देखिए राज आपके प्रियजनों ने आपको याद किया है, प्लीज अपना फोन उठाइए।